We are going to start now. How to find out HCF? HCF. What do you mean by HCF? HCF means highest common factor. प्रीवियसली हमने पढ़ा था कॉमन फैक्टर्स कैसे निकालते हैं. एक बार उसी को रिकैप्चुलेट करती हूँ मैं. हाउ टू फाइंड आउट द कॉमन फैक्टर्स. सपोज यू आर हैविंग टू नंबर्स 25 and 50 एंड वी आर टू फाइंड आउट द कॉमन फैक्टर्स ऑफ दीज टू नंबर्स. इन दोनों के हमें कॉमन फैक्टर्स फाइंड आउट करने हैं. तो कॉमन फैक्टर्स कैसे फाइंड होंगे. फर्स्ट ऑफ ऑल फॉर 25 के लिए वी विल थिंक ऑफ द नंबर्स कि किस डिजिट से 25 डिवाइड हो सकता है. लाइक स्टार्टिंग फ्रॉम 1 मल्टीप्लाई बाय 25 इट इज 25. देन 2 से 25 डिवाइड नहीं होता. 3 25 डिवाइड नहीं होगा. 4 इट इज नॉट डिविजिबल. 5 मल्टीप्लाइड बाय 5 जा इट इज 25. सो द फैक्टर्स हियर आर. यहाँ हमें कौन कौन से फैक्टर्स मिलेंगे. द फैक्टर्स फॉर दिस आर 1, 5 and 25. नाउ इफ यू विल फाइंड फॉर 50. अगर हमें 50 के लिए फाइंड करना है तो 50 के लिए फाइंड करने के लिए फैक्टर्स 1 multiplied by 50 is 50. 2 multiplied by 25 it is 50. 3 नहीं डिवाइड होगा. 4 नहीं डिवाइड होगा. 5 multiplied by 10 it is 50. Then 6, 7, 8 किसी भी डिजिट से डिवाइड नहीं होगा. अगेन 10 से डिवाइड होगा. सो हियर द फैक्टर्स आर फैक्टर्स हियर वी गेट 1, 2, 5, 10, 25 and 50. देन द कॉमन फैक्टर्स. विच आर द कॉमन फैक्टर्स अमंग दिस. 1 it is common in both. 5 it is also common in both. 25 it is also common in both. These are the common factors. Out of these common factors, which is the highest common factor? Highest common factor. Which is the highest common factor among these three? 25. So here we will get the highest common factor as 25. But ye kaun si process hai? This is the process of finding the highest common factor by finding out all the factors. Sabhi factors ko find karke then finally highest common factor find kara. But if we are told that find out the highest common factor by prime factorization method. अगर ये कहा गया कि highest common factor हमें find करना है by prime factorization method. If we are here to find out the highest common factor by prime factorization method, तो वो कैसे find होगा. First of all, find out the prime factors of 25. Divisible by 5. Again, 5 ones are 5. Which are the factors of 25? 5 into 5. Chicken. Then, for 50. Start here. Divisible by 2. It is 25. Then, divisible by 5. And again, divisible by 5. So, for 50, the factors are 2 multiplied by 5 multiplied by 5. Now find out the HCF here. For finding HCF, take the common terms. Which are the common numbers? Yahan 4 hai, yahan 5 hai, yahan bhi 5 hai. 5 1 9 multiply 5 5. Again kya hai? Again 5 in both? 5. 5 multiplied by 5, it becomes 25. So the HCF of these numbers is 25. Let us take one more example to find out the HCF.
HCFI का एक एग्जांपल और लेते हैं. सपोज वी आर हैविंग द नंबर्स इज 18 and 48. अगर दो नंबर्स हमें गिवन है लाइक 18 and 48, फाइंड आउट द फैक्टर्स ऑफ 18 फर्स्ट. 18 के फैक्टर्स 2 9 18, देन 3 3 9, 3 1 3. 48 के फैक्टर्स अगर हम लेंगे देन 2 24, 2 12, 2 6 7, 2 3 7, and 3 1 7. Write out the prime factors. For 18 it is 2 multiplied by 3 multiplied by 3. For 48 it is 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 2 multiplied by 3. Now what is the HCF here? HCF we will get as 2 common in both, then 3 common in both. क्या इसके अलावा कोई और डिजिट जो कॉमन है? Here we are not having any other digit which is common. क्योंकि यहाँ बचा 3, तो 3 is not included. यहाँ पर है 2, तो 2 यहाँ कोई भी एक्स्ट्रा हमारे पास नहीं है. So what will be the HCF? 2 multiplied by 3, it is 6. HCF क्या हो जाएगा नंबर का? 6. ठीक है. Let us take one more example with 3 digits. या हमने 2 digits टू नंबर्स का HCF फाइंड करें. Now let us find out the HCF for 3 numbers. 3 numbers के अगर हमें HCF फाइंड करना पड़े तो like the numbers are 70, 105 and 175. Let us take these 3 numbers 70, 105 and 175. Find out the factors. 70, it is divisible by 2, 35, then divisible by 5, 7 are divisible by 7, 1. Okay, for 105, is it divisible by 2? No. Why no? Because unit place even nahi hai. Divisible by 3, check kariye, tino ka plus, it is 6. क्योंकि 6 3 के टेबल में आता है, सो इट इज डिविजिबल बाय 3. 3 3 9, 3 5 15, देन डिविजिबल बाय 5, अगेन डिविजिबल बाय 7. देखिए यहाँ पर आपको जो भी फैक्टर्स मिल रहे हैं, ऑल दीज फैक्टर्स आर प्राइम नंबर. जितने भी फैक्टर्स यहाँ मिले हैं, ऑल द फैक्टर्स आर प्राइम नंबर. ध्यान रखना कि यहाँ जो भी नंबर आएगा दैट शुड बी प्राइम. प्राइम फैक्टराइजेशन कहा जाता है. अगर ये नंबर प्राइम नहीं हुआ देन इट इज नॉट द प्राइम फैक्टराइजेशन ऑफ एनी नंबर. ओके, नाउ लेट टेक नेक्स्ट वन, 175. क्या ये 2 से डिविजिबल है? नहीं है. क्या ये 3 से डिविजिबल है? प्लस करिए सारे डिजिट्स को, प्लस होता है 13. 13 डिवाइड नहीं होता 3 से. 4 से बिल्कुल डिविजिबल नहीं है, डिविजिबल बाय 5. 5 से क्यों डिविजिबल होगा? बिकॉज द यूनिट प्लेस इज 5. क्योंकि यहाँ यूनिट प्लेस क्या है आपकी? 5 है. और 5 का डिविजिबिलिटी रूल होता है दैट द यूनिट प्लेस शुड बी आइदर 0 और 5. तो क्यों ही यहाँ ये 5 है? 5 से डिवाइड हो जाएगा. 5 3 15, 5 5 25, अगेन डिविजिबल बाय 5. It comes 7, divisible by 7, it comes 1. Now write down all the factors. 73 factors in 2 into 5 is 7. For 105, the factors are 3 into 5 is 7. And for 175, the factors are 5 into 5 into 7. Now find out the HCF here. HCF will be, अब चेक करना रहेगा कि जो भी डिजिट आप कॉमन लेते हैं दैट शुड लाई इन ऑल दीज 3. जो भी डिजिट आप कॉमन ले रहे हैं वो कॉमन डिजिट इन तीनों में होना चाहिए. ठीक है, चेक. हियर इट इज 2, बट क्या 2 इन दोनों में से कहीं भी अवेलेबल है? नहीं है. नेक्स्ट 5. 5
सेकेंड वन सेवन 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 तीनों में बिलोंग कर रहा है देन सेवन फाइव सेवन का व्हाट इज द आंसर 35 सो व्हाट विल बी द एचसीएफ ऑफ दीस टर्म्स द एचसीएफ इज इक्वल्स टू 75 इन तीनों का एचसीएफ होगा 75 समझ में आया आपको एक और एग्जांपल करते हैं सपोज नाउ द थ्री नंबर्स आर 18, 51, and 54 and 81 थ्री नंबर्स मुझे लिए 18, 54 and 81 स्टार्ट फ्रॉम 18 डिविजिबल बाय 2, 9 डिविजिबल बाय 3, 3 डिविजिबल बाय 3, 1 54 डिविजिबल बाय 2, 27 डिविजिबल बाय 3, 9 अगेन 3, 3, 3, 1 नेक्स्ट 81 डिविजिबल बाय 3, 27 देन अगेन डिविजिबल बाय 3, 9 जा 3, 3 जा 3, 1 जा राइट ऑल द फैक्टर्स 18 के जब हमने फैक्टर्स लिखे 2 × 3 × 3 देन 54 2 × 3 × 3 × 3 81 3 × 3 × 3 × 3 नाउ टेक द कॉमन टर्म्स हियर कॉमन 2 यहाँ बिलोंग कर रहा है यहाँ बिलोंग कर रहा है बट इट डज नॉट बिलोंग इन 81 सो 2 विल नॉट बी कॉमन 3 3 3 तीनों में बिलोंग करता है यू कैन टेक इट एज कॉमन अगेन एक और 3 है जो तीनों में बिलोंग करता है अगेन यू कैन टेक इट एज कॉमन नेक्स्ट 3 दो में बिलोंग कर रहा है बट इट डज नॉट बिलोंग इन द नेक्स्ट वन तो ये कॉमन नहीं होगा सो व्हाट विल बी द एचसीएफ द एचसीएफ ऑफ दीस टर्म्स इज 3 × 3 that is equal to 9. I think the concept of HCF is now clear to all of you. ठीक है